Welcome to my YouTube channel AJ Tutorial. आजिर वीडियो रे आमे माने आलोचना करिबा द नाइटेंगल चैप्टर को मुता मानकु ताको ओडिया रे बुझेबी। द नाइटेंगल होची गोटे बार्ड। लॉन्ग एगो इन चाइना देयर लिव्ड ए ग्रेट एम्पायर। चाइना रे बहुत वर्ष पूर्व जने राजा रहउथिले। ही वाज रिच एंड पावरफुल। से बहुत धनी और शक्तिशाली थिले। हिज पैलेस वाज ब्यूटीफुल डेकोरेटेड विथ सिल्वर एंड गोल्ड। तांकर जो राजप्रसाद थिला सी सजा हेतिला कोउथरे ना विभिन्न प्रकार सिल्वर रूपा और सुनारे। देयर वाज ए ब्यूटीफुल गार्डन अराउंड द पैलेस। और राजप्रसाद चारिपटे गोटे बहुत सुंदर बगीचा थिला। इट वाज फुल ऑफ लवली प्लांट्स एंड ट्रीज। ये से जो आमर गार्डन थिला सेटा कोना ना बहुत गुड़िए गछरे फुल थेकी थिला। एवरीवन एग्रीड दैट इट वाज द मोस्ट ब्यूटीफुल गार्डन इन द वर्ल्ड। समस्ते कहउथिले कि राजांकर ए बगीचाटा वर्ल्ड विश्व भितर सबुठारु सुंदर बगीचा। Among the trees in the emperor's garden there lived a little brown bird who was not beautiful at all. से जो बगीचार गछ भितर गोटे पक्षी रोला ब्राउन कलर पक्षी जी कि जमा देखा सुंदर नाला। इट वाज द नाइटेंगल। से पक्षीटा किए थिला ना नाइटेंगल। इट्स वॉइस वाज स्वीट एंड मेलोडियस। किंतु तार वॉइस ता स्वरटा बहुत मीठा और सुंदर थिला। माने बहुत सुंदर स्वर रे से गाउथिला। एवरीवन हु हियर्ड इट फॉरगॉट देयर ट्रबल्स। जी भी तार गीत शुणुला से तार सब प्रॉब्लम को भूली जाउथिला। दे इवन फॉरगेट द ब्यूटीफुल गार्डन ऑफ द एम्परर। राजांकर बगीचा को भी से देखा भूली जाउथिला जदि पक्षीर गीत शुणुथिले। वन डे द एम्परर वाज टोल्ड अबाउट द नाइटेंगल सॉन्ग। दिने कौन है राजा ए विषय शुणिले। व्हाई हैव आई नॉट हियर्ड दिस ब्यूटीफुल बर्ड ही आस्क्ड। राजा कहले ताहाले मु एते सुंदर पक्षीर गीत केमिति शुणिनी। ब्रिंग हर टू मी एट वंस। ताकू थरे मो पाखु आण। द एम्परर्स चीफ मिनिस्टर वेंट टू द गार्डन एंड टोल्ड द नाइटेंगल दैट द एम्परर वांटेड टू हियर द सॉन्ग। सेटू चीफ मिनिस्टर जे थिले राजांकर मुख्यमंत्री से बगीचा को गले और नाइटेंगल को कहले कि राजा तोर गीत शुणिबा पई चाहुछंती। ग्लाडली सेड द नाइटेंगल टेक मी टू द पैलेस। से कहला एटा तो भलो कथा मते राजांग पाखु नहीं चलो। At night, when the whole court assembled together in the court room, the Nightingale sang for the emperor. जेतबले संध्यारे कोर्ट बसतिला और सब मेंबर माने सेठी थिले से राजांग पई नाइटेंगल गीत गाइला। Tears ran down from his eyes like diamonds. Everyone who heard her wept. जी भी सेटे तार गीत शुणुथिले एते सुंदर एते भाव मिसिकी से गीत थिला कि समस्ते कांदिले। पुट द बर्ड इन ए गोल्डन केज ही क्राइड। राजा चित्कार करी कहले ए पक्षी को नै कि सुनार पंजुरी भितर रख। आई मस्ट हियर दिस म्यूजिक एवरीडे। मु प्रतिदिन ये गीत शुणा चाहे। द पुअर बर्ड हेटेड टू बी केजेड। किंतु पक्षी बंदी होगी रहा घृणा करुला। सी पसंद करूना। सी ग्रीव सैड एंड अनहैप्पी। सी दुखित हो गला। एट लास्ट ही वाज सो सैड दैट सी कुड नॉट सिंग एट ऑल। इत्ते दुखरे से रहिला एत्ते डिप्रेशन रहिला जे से भल गीत गाई पारला नाही। द एम्परर वाज फ्यूरियस। राजा रागी गले। ही ऑर्डर्ड हिज वाइज men to make a mechanical nightingale that could sing whenever it was wound up. कौन हेले ना राज्य रे जे सबुठु ज्ञानी लोक थिला राजा ताको डाकी कहले कि गोटे मेसिन बार्ड ना मेसिन रो नाइटेंगल तयारी कर जे कि सब बेले गीत गाई परिबो। दो आइजेस्ट मैन इन द किंगडम वर्क फॉर ए ईयर। वर्ष धरी काम कला ऑन द मेकानिकल बार्ड एंड ब्रॉट इट बिफोर द एम्परर। तापर राजा पाखु को नै केसला। दिस बार्ड इज इवन बेटर देन द नाइटेंगल दे सेड। से कहला कि ए जो बार्डटा मु तयारी करची से नाइटेंगल ठाउ भी आहुरी भल गीत गाइबो। द मेकानिकल बार्ड वाज कवर्ड विथ प्रीसियस ज्वेल्स। से जो मेकानिकल बार्ड तादरे बहुत सारा ज्वेल्स लगी थिला। एवरीवन एग्रीड दैट इट वाज बेटर देन द रियल बार्ड। समस्त कहले कि ये रियल बार्ड थारु बेसी भल। इट वाज मोर ब्यूटीफुल देन द नाइटेंगल। ये नाइटेंगल ठारु भी देखिबा को बहुत सुंदर। बट इट्स सॉन्ग नेवर चेंज्ड। किंतु ता गीत केबे चेंज होनथिला। द रियल नाइटेंगल वाज अलाउड टू फ्लाई आउट इन द गार्डन। जेतले मेकानिकल बार्ड आसिला तापरे रियल जे वास्तव रे थिला नाइटेंगल सतसतिका ताको बाहर कर देले उड़े देले। फॉर 5 इयर्स 5 वर्ष पय द मेकानिकल बार्ड sang फॉर द एम्परर। राजांग पय गीत गाइला से जो मेसिन नाइटेंगल एवरीडे प्रतिदिन। बट इट्स पार्ट सून ओवर आउट। जेहेतु से मेसिन रे तयारी तार पार्ट धीरे धीरे नष्ट हो आसिला एंड इट्स सॉन्ग वाज नॉट एज स्वीट एज बिफोर। आग भली ता गीत मधुर लागिला नै। देन वन डे द एम्परर फेल इल। दिने कौन है राजा असुस्थ हो पड़े रोग रे पड़े।
फर वीक्स ही ले इन हिज स्टेट चैम्बर्स ग्रोइंग वीकर एंड वीकर दिन को दिन कौन सप्ताह सेमती पड़ी पड़ी से आहरी बहुत दुर्बल हो गले एवरीवन बिलीव दैट द एम्परर वाज गोइंग टू डाई सुन समस्ते विश्वास करिगले जे राजा बहुत शीघ्र मरिबाकू जाउछंती वन डे द एम्परर टू फेल्ट दैट ही वाज गोइंग टू डाई राजा एमिति भी समय आसला राजा निजे भाविले कि हाँ मुझे एवं बंचीबी मरीजी एलोन इन हिज रूम ही लॉन्ग्ड वन लास्ट टाइम टू हियर द नाइटेंगल सिंग माने निज रूम रे से रही कहले कि मु शेष थर पर नाइटेंगल गीत शुणिबी ही वाज टू ओल्ड टू टर्न द गोल्डन की ऑफ द मेकानिकल बार्ड से बहुत बुढ़ा हो जाइए कौन ना मेकानिकल बार्डर चाबिटा को मोड़िया देन फ्रॉम द ओपन विंडो ए लवली सॉन्ग फ्लोटेड इनटू द रूम तापरे कौन है ना खोला झरका पटरू सुंदर भॉइस गोटे आसला द रियल नाइटेंगल सैट ऑन ए ब्रांच आउटसाइड कौन होता ना सतसतिका पक्षी गोटे डाल रे बसी सिंगिंग आउ गाउथिला सिंगिंग ब्यूटीफुल अति सुंदर स्वर रे गाउथिला सो द एम्परर स्लेप्ट साउंडली राजा से गीत शुणी शुणी शोई पड़े द नेक्स्ट मॉर्निंग तापर दिन सकाळे व्हेन द कटियर्स केम इन दे वर सरप्राइज टू सी हिम वेल अगेन तापर जेतेबेले राजप्रसाद लोक मैंने आसिले से माने देखले कि राजा पूरा पूरी ठीक हो जाइछन्ती से पूरा आश्चर्य हो गले एवरी नाइट फ्रॉम देन ऑन ताप से दिन ठू सब बेले द नाइटेंगल सांग फॉर द एम्परर राजा पई गीत गाइला एंड ही रूल्ड फॉर मेनी इयर्स राजा तापर बहुत वर्ष जाए शासन कले एवरीवन हु फियर्ड द एम्परर जो माने थिले जे कि राजा को डरू थिले नाउ लव्ड हिम फॉर हिज काइंडनेस एंड वाइजडम एबे किंतु से राजा को भल पाइले तांको दयालु आ तांकर बुद्धि जोगु एथिला तम मानकर स्टोरी द नाइटेंगल आई होप तम माने बुझी पारथिबो।